हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। हम आए यहाँ मोटो व्लॉग बनाने के लिए। हमारा ये फर्स्ट मोटो व्लॉग होने वाला है। ये देखो, हम गैजेट भी लाए मोटो व्लॉग के लिए, तो अब दिखाते हैं आपको। बने रहिए हमारी वीडियो। ये हमारा हेलमेट, इस पर लगाएंगे हम माउंट। ये माउंट है, इसमें देखते हैं क्या क्या है। ये देखिए, हमने खोल दिया ये माउंट। देखते हैं इसमें क्या क्या आया है। हमने मंगाया है फ्लिपकार्ट से 300 रुपीज़ का। अरे निकल जा। ये हमारा है माइक। ये माउंट है, ये गैजेट है इसके माउंट के। ये हम लगाएंगे इसमें, तो आपको दिखाते हैं। ये माउंट लग गया, ये लगाएंगे हम मोबाइल का। ये लग गया फ़ोन का ऑल सेट। अब मोबाइल लगा के दिखाते हैं आपको। बंद कर देंगे।